बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। दिस इज शहाना वाहिद एंड टुडे वी विल डिस्कस द हीमोसाइटोमीटर। दिस इज द पिक्चर ऑफ द अपैरेटस ऑफ हीमोसाइटोमीटर एंड हीमोसाइटोमीटर इज बेसिकली एन अपैरेटस व्हिच इज यूज्ड टू काउंट द ब्लड सेल्स। इट इज एन ओल्डर मेथड एंड it basically helpful for the counting of the RBCs, WBCs and platelets, and in this presentation we will cover the following objectives, that is introduction, we will learn the parts of hemocytometer, what is the principle of hemocytometry, what are the precautions and what is the latest technique. So hemocytometer, so hemocytometer means that it is basically a device which is designed to count the blood cells, and the blood cells are RBCs, WBCs and platelets. This is basically an in vitro method, and this method is using a device which is called as hemocytometer, and the technique or the method is called as hemocytometry. The device was initially invented by Louis Charles, and in this device basically we have a procedure in which we count the number of cells in a sample of blood, and each type of the cells are counted separately. For example, RBCs are counted in a separate procedure. Similarly, WBCs are counted in a separate procedure and platelets are counted in a separate procedure. It means कि हमें पूरा experiment हम जब करेंगे तो at a time we can count only one type of the cells. So the principle is that कि हम जो है blood sample को dilute करेंगे, क्योंकि हमारा जो blood है it is very concentrated substances and it contains millions of cells. So initially we have to dilute the blood. This is the proper dilution of a blood sample in a special type of pipettes which are given along with the apparatus, and then after the proper dilution with the blood sample by a different type of reagent, then after dilution then we place the diluted sample in a capillary spaces of known volume in a specially ruled glass which is called as counting chamber provided with the cover slip. The cells are spread out in a single layer, बिल्कुल एक layer, इतना छोटा sample जो है वो हम उसमें place करेंगे by means of capillary reaction, so that only single layer of cell should be appear. There should be no multiple layer. After the spreading of a single layer, then stereo microscope is used and to visualize the cells, and after visualization they are calculated by they are counted and calculated, and in an area which is mentioned is as a cubic millimeter of the blood samples. So what are the important things? Number one, we have to dilute the blood sample. हमें जो sample है उसको हमने blood sample को dilute करने, जो भी sample हम लेंगे blood को वो diluting pipettes हैं, and उन diluting pipettes में we have to dilute the sample, और उसके लिए हमारे पास special type of diluting fluid होगा. RBCs का जो है हमारे पास fluid जो होगा वो different होगा और WBCs का different होगा. For example, for RBCs we have Heim's fluid which is mentioned in our manual, which comprises of sodium chloride, sodium sulfate and mercury chloride. So it has a different type of composition. उस composition के मुताबिक जो है वो Heim's fluid को prepare करके, then अगर blood को हम जो है blood sample को dilute करेंगे, then it is for the counting of the RBCs. पहला स्टेप हमारा डाइल्यूशन का है, एंड अनदर इम्पॉर्टेंट पार्ट इज द विजुलाइजेशन ऑफ प्रॉपर विजुलाइजेशन ऑफ द न्यू बार चैम्बर. न्यू बार चैम्बर इज बेसिकली अ काउंटिंग चैम्बर जो कि अभी हम आगे जाके देखेंगे.
तो उसमें हम न्यू बैच एम्पर बेसिकली कंटेन्स मार्क एरिया जहां पे हम काउंटिंग करेंगे, उसमें जो है पैरेलल्स स्क्वायर्स बने हुए हैं एंड स्पेसिफिक एरियाज है फॉर दी आरबीसी एंड स्पेसिफिक एरियाज हैं फॉर दी डब्ल्यूबीसी, जो कि न्यू बैच एम्पर में पहले विजुलाइज करके फिर उसमें जो है वो जो है हम सैंपल विजुलाइज करेंगे। थर्ड पार्ट ये है कि फिर हम जो है वो अप्लाई करेंगे सैंपल ऑन द न्यू बार चैम्बर। न्यू बार पहले यानी पहला हमने डाइल्यूशन किया, दूसरा जो है वो प्रॉपर विजुलाइजेशन ऑफ द न्यू बार चैम्बर है, थर्ड स्टेप है एप्लीकेशन ऑफ द सैंपल ऑन द न्यू बार चैम्बर। एंड एप्लीकेशन में हमारी रिक्वायरमेंट ये कि इट शुड बी सिंगल लेयर सेल, इतना माइन्यूट अमाउंट में हमें सैंपल इंट्रोड्यूस करना है इस स्लाइड पे, इट शुड कंटेन ओनली सिंगल लेयर ऑफ दी सेल्स सो डेट कि हमें यूनिफॉर्मिटी पे नजर आ सके, आराम से हम उन सेल्स को विजुलाइज कर सके अंडर दी माइक्रोस्कोप। आफ्टर दी प्रॉपर विजुलाइजेशन देन वी हैव टू लोकेट द बॉक्सेस कि कौन से बॉक्सेस को हमें काउंट करना है अंडर द माइक्रोस्कोप, एंड आफ्टर सर्टेन कैलकुलेशन वी विल काउंट द नंबर ऑफ सेल्स जिसमें फिर जो उसका डायल्यूटिंग फैक्टर है उससे हम मल्टीप्लाई कर देंगे। ब्लड में हमारे पास सेल्स बहुत ज्यादा हैं तो उसमें हमारी टेक्निक ये है कि हम ब्लड को डायल्यूट करते हैं तो फिर हमें एक डायल्यूटिंग फैक्टर भी होता है जिससे हम एंड में अपने रिजल्ट्स को अपने नंबर ऑफ काउंट जो हमने सेल्स काउंट किए होते हैं उनसे हम उसको फिर मल्टीप्लाई करके उसका आंसर जो है वो निकालते हैं। What are the parts of hemocytometer? So it basically contains a new bar slide, two different types of diluting pipettes and a cover slip. This is the new bar slide and this new bar slide is basically a thick crystal slide with the same size of a glass slide. जो कि आपको normal glass slide नजर आती है, the size is the same as that of the glass slide, which is about 30 to 70 millimeter with the thickness of 4 millimeter. यानी ये जो है normal glass slide से thick होती है, normal glass slide की जो thickness है उससे थोड़ा सा ज्यादा thick होती है, and this glass slide contain two gutters having a shape of H. एंड इसमें हमारे पास अगर हम देखें तो दो हमारे पास सैम्पलिंग पॉइंट्स हैं, इसमें एक लोअर सैम्पलिंग पॉइंट्स है जहां पे ब्लड सैंपल इंट्रोड्यूस करते हैं और दूसरा जो है वो अपर सैम्पलिंग पॉइंट्स है। एंड अगर हम इसकी डेप्थ के बारे में बात करें तो देयर इज अ ग्रूव विच इज ऑफ 0.1 मिलीमीटर डेप्थ। इसके एरिया की अगर हम बात करें तो फिर इट इज अबाउट 0.0025 मिलीमीटर स्क्वायर ऑफ वन स्क्वायर। अभी हम ये देखेंगे कि बेसिकली ये जो हमें नजर आ रहा है ये जो एरिया है अंडर द माइक्रोस्कोप ये जो है जब हम विजुलाइज करेंगे इट विल अपेयर एज अ एरिया इन विच स्क्वायर लाइंस आर मेंशन, स्क्वायर लाइंस आर मार्क्ड। सो व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ दिस थिक स्लाइड? नंबर वन कैरेक्टरिस्टिक इज दैट द ग्लास स्लाइड इज थिक एंड इट इज लाइंड बाय द सेंट्रल एरिया, जो कि उसका सेंटर का एरिया है। दो एरियाज हमारे पास मौजूद हैं जो कि लाइंड है एंड द लाइंड एरियाज आर बेसिकली सेपरेटेड बाय एच शेप ट्रफ, जो कि अभी हमने देखा था ये जो शेप है उसकी एच की शेप है और ये एच शेप की ट्रफ से ये लाइन सेपरेटेड है और एक एरिया जो है वो यहाँ नीचे है और एक एरिया जो है वो ऊपर है। अदर प्रॉपर्टीज आर दैट जो लाइनिंग्स हैं वो बेसिकली दे आर कोटेड बाय दी शाइनी मेटल्स, शाइनी मेटल्स से वो लाइन हमें नजर आ रही है। इफ वी प्लेस द न्यू बार चैम्बर अंडर द लाइट, हम सिंपल लाइट में अगर हम सनलाइट में भी अगर हम इसको एक्सपोज करेंगे तो वी विल ऑब्जर्व कि हमें वो लाइन्स हमें नेकेड आई से भी नजर आ जाएंगी और अंडर द माइक्रोस्कोप जो है वो हमें प्रॉपर उसकी स्क्वेयर्स जो है वो नजर आएंगे सो दैट वी कैन काउंट ईच स्क्वेयर एज वेल। After this fourth characteristic is that beyond the two vertical arms and of trough are two raised shoulders which are called as ridges. यानी हमारे पास raised shoulders भी हैं जो कि ये जो एक area ये है और एक area ये है, यहाँ पे हम basically cover slip जो है वो place करते हैं और इसमें basically ये raised areas हैं। अगर हम इसको vertical side से देखें तो vertical side में हमारे पास जो new bar chamber है वो side से उसकी जो है alignment थोड़ी सी different है। So
दिस काउंटिंग चैम्बर इज बेसिकली इन्वेंटेड इनिशियली एंड देन इट इज मॉडिफाइड बाय थोमा एंड न्यूबार एंड ऑन द बेसिस ऑफ द साइंटिस्ट, उसके नाम का जो है वो जो है साइंटिस्ट के नेम पे इसका नेम जो है वो फिर न्यूबार चैम्बर जो है वो अब ये इट इज कॉल्ड एज न्यूबार चैम्बर. सिल द साइड व्यू ऑफ द न्यूबार चैम्बर, ये दो रिजिट्स थे जो कि एलिवेटेड हैं एंड ड्यू टू एलिवेशन ऑफ दिस रिजिट्स कवर स्लिप इज प्लेस एंड ये जो सेंट्रल एरिया है ये काउंटिंग एरिया है. सो कवर स्लिप कैन नॉट टच द काउंटिंग एरिया, जो काउंटिंग चैम्बर है उससे कवर स्लिप टच नहीं करेगा इस एलिवेटेड रिजिट्स की वजह से. एंड जो काउंटिंग ग्रिड है इट हैज द डेप्थ ऑफ अबाउट 0.1 मिलीमीटर. 0.1 मिलीमीटर एरिया जो डेप्थ है इट इज सफिशियंट फॉर द फॉर्मेशन ऑफ सिंगल लेयर ऑफ सेल, यानी इतनी माइन्यूट जो उसकी स्पेस है. इस स्पेस में यूजुअली हमारे पास सिंगल लेयर्स के सेल्स आते हैं, अगर मल्टीपल लेयर्स होंगे तो देन वी इट इज वेरी डिफिकल्ट टू काउंट देम. अनदर व्यू ऑफ द न्यूबार चैम्बर, साइमल्टेनियसली हम देख सकते हैं कि दीज आर टू एरियाज विच आर फाइनली रूल ग्रिड्स जो कि हमारे पास काउंटिंग चैम्बर्स है. तो एट अ टाइम हम दो सैंपल्स को जो है वो चार्ज कर सकते हैं एंड वी कैन काउंट साइमल्टेनियसली टू सैंपल्स. ये साइड व्यू है, ये टॉप व्यू है. तो टॉप व्यू से हमने देख लिया कि चाहे हमारी जो स्लाइड है वो इस तरह से नजर आएगी और जब हम साइड से देखेंगे तो हमारे पास इस तरह से इसकी अपीयरेंस होगी. इफ यू टॉक अबाउट दी काउंटिंग ग्रिड, जब हम ऑब्जर्व करेंगे अंडर द माइक्रोस्कोप तो हमें इस तरह का एरिया नजर आएगा. सेम पिक्चर यू हैव टू ड्रॉ ऑन पेज नंबर 23. आपने वहां पे जो है वो स्लाइड भी बनानी है, यानी यू हैव टू ड्रॉ सच पिक्चर्स. इसमें आपने एक आपने अपीयरेंस की ये वाली स्लाइड बनानी है कि कैसा न्यूबार जो है स्लाइड होती है एंड देन आफ्टर दैट आपने उसकी ग्रिड लाइंस की अपीयरेंस अंडर द माइक्रोस्कोप कैसी है वो आपने शो करनी. तो इट अंडर द माइक्रोस्कोप इट इज लुक लाइक इन सच शेप, जिसमें अगर हम इसकी डायमेंशन की बात करें तो अबाउट वी हैव मेजरली 9 एरियाज. 9 एरियाज हैं और ईच साइड इज अबाउट 3 मिलीमीटर वाइड एंड 3 मिलीमीटर लॉन्ग. इट मीन्स कि ये एक परफेक्ट स्क्वायर है एंड हैविंग द डायमेंशन ऑफ 3 बाई 3 मिलीमीटर. डेप्थ ऑफ द चैम्बर इज 0.1 मिलीमीटर. द होल स्केल इज डिवाइडेड इंटू 9 बिग स्क्वायर, यानी अगर हम काउंट करें तो हमारे पास 9 बिग स्क्वायर है. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 बिग स्क्वायर एंड ईच स्क्वायर इज 1 मिलीमीटर लॉन्ग एंड 1 मिलीमीटर वाइड. द एरिया ऑफ 1 स्क्वायर इज 1 बाय 1 मिलीमीटर. ठीक है, दिस एरिया इज फर्दर डिवाइडेड इंटू सेवरल रीजन्स. कौन से रीजन्स है वो अगर हम इन रीजन की बात करें तो वी हैव 4 कॉर्नर्स एंड दीज 4 कॉर्नर्स आर यूज बेसिकली टू काउंट WBC. सो दे आर डोनेटेड बाय W. अब हम अगर काउंटिंग रीजन की डिवीजन की बात करें तो 4 हमारे पास एरियाज हैं जो कि बिल्कुल जो है एजेस पे हैं एरियाज एंड दीज एजेस कंटेन्स बिगर सेपरेट बॉक्सेस. ईच एरिया इज फर्दर डिवाइडेड इंटू 16 बॉक्स, यानी एक जो 1 mm का जो हमारा बॉक्स था वो 4 बॉक्सेस हैं और वो 4 बॉक्सेस दे आर फर्दर डिवाइडेड इंटू 16 बॉक्सेस. हमने 3 3 लाइन्स इसमें लगाकर स्केल से ड्रॉ अगर हम करेंगे तो वी हैव टू डिवाइड बाय विद द हेल्प ऑफ 3 लाइन्स, उसको हम मेजर करके बनाएंगे. तो इट हैज 16 बॉक्सेस एंड इफ वी समराइज ऑल बॉक्सेस ऑफ 4 WBC एरिया देन इट विल बी 64 बॉक्सेस इन टोटल. ईच बॉक्सेस इज डिवाइडेड बाय अ सिंगल लाइन, यानी हम आइडेंटिफाई कैसे करेंगे WBC एरिया को अंडर द माइक्रोस्कोप. द लाइन विच इज शोन अंडर द माइक्रोस्कोप इज ऑफ सिंगल लाइन, यानी सिंगल लाइन अगर आ रही है एंड बॉक्सेस आर बिगर देन इट इज द WBC एरिया. देन देयर इज अ सेंट्रल एरिया. सेंट्रल एरिया में हमारे पास जो है वो बॉक्सेस जो है दे आर फर्दर डिवाइडेड इंटू 5 स्मॉल बॉक्सेस, यानी अगर हम देखें तो इसमें हमने इंस्टेड ऑफ 16 यहाँ पे जो सेंट्रल एरिया है वहां पे डिवीजन में 25 बॉक्सेस हैं. 25 बॉक्सेस आर फर्दर डिवाइडेड एंड दे आर बेसिकली हाईलाइटेड बाय डबल लाइन लेयर, यानी हम इनको कैसे आइडेंटिफाई करेंगे
इनकी जो सेपरेटिंग लाइन्स है दे आर डबल लाइन एंड डब्ल्यूबीसी एरिया की जो लाइन्स है दे आर सिंगल लाइन। हर आरबीसी एरिया जो है वो फर्दर डिवाइड हुआ है 16 बॉक्सेस में, ठीक है। यानी अब अगर हम देखें तो जो सेंट्रल एरिया है उसकी जो बॉक्सेस के नंबर हैं, जो सेंट्रल पार्ट था वो आरबीसी रीजन के लिए, और आरबीसी रीजन के लिए भी वी हैव टू सेलेक्ट 5 बॉक्सेस जस्ट लाइक डब्ल्यूबीसी। उसमें हमने फर्स्ट बॉक्स, देन हमारे पास है 1, 2, 3, 4 फिफ्थ बॉक्स, फिर 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 बॉक्स, देन वी हैव 14, 15, 16, 17, 18, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 बॉक्स एंड 25th बॉक्स। यानी ये जो एरियाज है हमारे पास दीज आर मेंट फॉर दी काउंटिंग ऑफ आरबीसीज। तो वो एजेस पे जो है हमारे पास एरियाज हैं दे आर फॉर दी काउंटिंग ऑफ दी आरबीसीज। सो वी हैव टू काउंट दी 5 बॉक्सेस इन केस ऑफ आरबीसीज एंड वी हैव टू काउंट 4 बट बिग बॉक्सेस इन केस ऑफ डब्ल्यूबीसी। डब्ल्यूबीसीज के लिए हमें 4 बॉक्सेस को काउंट करना है और टोटल काउंटिंग हमारे पास जो होगी वो 64 बॉक्सेस होगी फॉर डब्ल्यूबीसीज, एंड फॉर आरबीसीज टोटल बॉक्सेस विल बी काउंटेड विल बी 80 बॉक्सेस। 80 बॉक्सेस कैसे होंगे, एक जो छोटा एरिया हमें आर का नजर आ रहा है हर एक में हमारे पास 16 बॉक्सेस हैं, 16, 16, 16, 16, 16, यानी 16 × 5 इज इक्वल टू 5 बॉक्सेस हमें काउंट करने हैं फॉर आरबीसीज, तो 16 × 5 विल बी इक्वल टू 80 बॉक्सेस। तो 80 बॉक्सेस विल बी काउंट फॉर दी आरबीसीज। आरबीसीज को काउंट करने के लिए हम 80 बॉक्सेस का एरिया में जितने सेल्स आ गए हैं उनको काउंट करेंगे। तो आरबीसीज बॉक्सेस आर डिवाइडेड इंटू 16 बॉक्सेस। सो फॉर दी आरबीसीज वी हैव टोटल 400 स्मॉलर बॉक्सेस, यानी अगर हम इनको काउंट करें ऊपर तो टोटल जो आरबीसीज हैं पूरे इस सेंट्रल एरियाज में, तो टोटल बॉक्सेस अगर हम काउंट करें आरबीसीज के दे आर 400 कैसे कि हर बॉक्स में जो है वो 16 है और इसमें टोटल 25 बॉक्सेज हैं, तो 16 × 25 विल बी 400, ठीक है। एंड द सेंट्रल बॉक्स ऑफ द आरबीसीज इज ऑल्सो यूज फॉर द काउंटिंग ऑफ द प्लेटलेट, यानी ये जो सेम एरिया है ये आरबीसीज, यानी अगर हम हीमोसाइटोमीटर में देखें तो बेसिकली इसमें 2 एरियाज बनाए गए हैं, एक एरिया है वो फॉर द काउंटिंग ऑफ डब्ल्यूबीसी सेपरेट एरिया है, और फॉर काउंटिंग ऑफ आरबीसीज एंड प्लेटलेट हमारे पास सेंट्रल एरिया, यानी हमने इसको आर से डिनोट किया है लेकिन आर का एरिया ही हमारे पास काउंटिंग के लिए है फॉर दी प्लेटलेट रीजन। इन दिस केस ऑल स्मॉल बॉक्सेस आर काउंटेड ऑफ द सेंट्रल लार्ज बॉक्सेस। अच्छा, इसमें याद रखने वाली बात क्या है, वो ये है कि बिकॉज आरबीसीज एंड प्लेटलेट्स आर मोर इन नंबर एज कम्पेयर टू डब्ल्यूबीसीज, इनके जो काउंट्स हैं दे आर मोर एज कम्पेयर टू डब्ल्यूबीसीज, इसलिए इनको सेंट्रल एरिया से काउंट करते हैं जहां पे उसकी स्पेसिविटी और काउंटिंग टेक्निक जो है वो बता रही कि ये ज्यादा एक्यूरेटली जो है वो काउंट हो सकते हैं। हाउ वी कैन डिटर्मिन द एरिया ऑफ डब्ल्यूबीसी बॉक्स, तो नॉर्मली एक एरिया अगर हम पूरा एरिया देखें लार्ज बॉक्स का तो इट इज 1/1, एक बॉक्स जो है वो बेसिकली इज इक्वल टू दी 1 मिलीमीटर, जस्ट लाइक जस्ट मेंशन इन द पिक्चर, जैसे ये डब्ल्यूबीसी एरिया था तो द डायमेंशन द लेंथ ऑफ दिस बॉक्स इज 1 मिलीमीटर एंड इट इज ऑल्सो 1 मिलीमीटर वाइड। तो अगर हम एरिया की बात करें तो इट इज 1/1 मिलीमीटर विच इज इक्वल टू 1 मिलीमीटर स्क्वायर। नाउ अगर हम डिवीजन की बात करें तो 1 मिलीमीटर, तो ये एक एरिया जो है वो बेसिकली एक स्मॉल बॉक्स का एरिया अगर हम डिटरमिन करना चाहें तो दिस वन स्मॉल बॉक्स इज फर्दर डिवाइडेड इनटू 16 बॉक्सेस, सो द एरिया इज डिवाइडेड, एरिया ऑफ वन स्मॉल बॉक्स विल बी इक्वल टू 1/16 मिलीमीटर ऑफ स्क्वायर। तो यहाँ पे क्या किया कि एरिया जो है वो 1/16 मिलीमीटर ऑफ स्क्वायर में जो है कन्वर्ट हो गया है। इफ इट दिस इज द एरिया ऑफ दी डब्ल्यूबीसी एरिया, इफ यू टॉक अबाउट द एरिया ऑफ आरबीसी बॉक्स देन द फॉर्मूला रिमेन्स द सेम, दैट इज एरिया विल बी इक्वल टू द लेंथ इन टू विथ एंड द सेम बॉक्स विच इज द सेंट्रल बॉक्स हैविंग द सेम एरिया ऑफ 1/1,
यानी सेंटर का जो एरिया है वो भी 1/1 का है, तो उसका भी एरिया जो है वो सेम रहेगा। जब एरिया है तो एक बॉक्स का एरिया जो है, लार्ज बॉक्स का एरिया है वो 1 ही है। हाउएवर द एरिया ऑफ स्मॉल बॉक्स इज फर्दर डिवाइडेड इंटू 5 लार्ज बॉक्स, 5 सेपरेट स्मॉल बॉक्सेस। यानी जो आरबीसीज के केस में या प्लेटलेट के केस में क्या हुआ है कि जो हमारा बॉक्स है वो फर्दर डिवाइड हुआ है 5 बॉक्सेस में पहले, फिर 5 बॉक्सेस जो है वो फर्दर डिवाइड हुए हैं 16 बॉक्सेस में। तो जब 16 बॉक्सेस से डिवाइड हुए हैं तो आरबीसीज का एरिया जो है वो बहुत ज्यादा जो है स्मॉल है, दिस इज दैट इज 1 डिवाइडेड बाय 400 मिलीमीटर। ठीक है, तो एरिया ऑफ स्मॉलेस्ट बॉक्स इनसाइड द आरबीसी एरिया इज अबाउट 1/400 मिलीमीटर। यानी अगर हम आरबीसी के एरिया की बात करें तो ये जो एरिया है, लार्जर बॉक्सेस का एरिया 1 मिलीमीटर स्क्वायर है, और इसके बाद डब्ल्यूबीसी का जो एरिया है वो 1/16 मिलीमीटर ऑफ स्क्वायर है, और जो येलोइश एरिया नजर आ रहा है हमें, दिस एरिया इज अबाउट 1/25 मिलीमीटर स्क्वायर, जो कि 5 बॉक्सेस में डिवाइड हुए हैं। देन उसका जो एरिया है वो फर्दर डिवाइड हुआ है 16 बॉक्सेस में। तो टोटल एरिया ऑफ स्मॉलेस्ट एरिया जो हमें ब्लू कलर में नजर आ रहा है, दिस एरिया इज अबाउट 1/400 मिलीमीटर स्क्वायर। ये एरिया कैलकुलेशन हमें क्यों चाहिए? वी नीड दिस एरिया कैलकुलेशन बिकॉज ये जब हमें एक का एरिया पता चलेगा तो हमें पूरे उस ग्रिड का एरिया पता चल जाएगा कि कितना एक आरबीसी के कितने एरियाज में हमारे पास सेल्स प्रेजेंट हैं, और फिर हम उस एरियाज के सेल्स को टोटल एरियाज के सेल्स से मल्टीप्लाई करेंगे और उस पूरे एरिया का हम जो है वो 1 मिलीमीटर का जो एरिया है हमारा, 1 मिलीमीटर स्क्वायर का जो एरिया है वो टोटल हम काउंट करेंगे। लेकिन इट इज इम्पॉसिबल कि हम इतने माइन्यूट अमाउंट में जो है वो सारे बॉक्सेस काउंट करें। तो सारे बॉक्सेस काउंट करने के बजाय हम जो बॉक्सेस काउंट करेंगे वो है हमारे पास 1/5 बॉक्सेस की लोकेशन अगर है, हम दोबारा देखें तो दिस इज द बॉक्स नंबर 1, बॉक्स नंबर 5, बॉक्स नंबर 13, बॉक्स नंबर 21 एंड बॉक्स नंबर 25 फॉर दी आरबीसी। तो आरबीसी में हम हर एक एरिया को काउंट नहीं करेंगे बल्कि इन बॉक्सेस में काउंट करेंगे कि इन बॉक्सेस के सेल्स कितने हैं। साइटोमीटर ऑल्सो कंटेन्स टू डाइल्यूटिंग पिपेट्स एंड दीज पिपेट्स आर ऑल्सो नोन एज थॉमस विम्बे पिपेट और सेल पिपेट। दीज पिपेट्स बेसिकली कंसिस्ट ऑफ ग्रेजुएटेड कैपिलरी ट्यूब एंड इट इज प्रोवाइडेड विद द मिक्सिंग बल्ब विद अ ग्लास बीड एंड एस्पायरिंग ट्यूब। It has a long narrow stem and this stem is meant for the measuring the blood and for measure the blood and for diluting the blood there is a central area which is called as bulb. Bulb के अंदर जो है वो basically blood जो है वो dilute होगा and after that it is converted into a short stem with a to which a soft rubber tubing bearing mouthpiece is attached. तो अगर हम इसकी picture देखें तो दिस इज अपेरेंटली इट इज समवॉट लाइक दैट, एक लॉन्ग ट्यूब है जिसमें ब्लड सैंपल इनटेक करेंगे हैविंग अ बीड एंड हेयर इज अ बल्ब, एक बल्ब का एरिया भी है हमारे पास और उस बल्ब के एरिया में जो है वो इट इज मोर स्पेसिफिक, ये ज्यादा बेटर है। इसमें हमारे पास एक बल्ब एरिया है और बल्ब एरिया के अंदर जो है वो बेसिकली एक रेड बीड है फॉर आरबीसी पिपेट एंड व्हाइट बीड है फॉर डब्ल्यूबीसी पिपेट एंड देन इट इज प्रोवाइडेड बाई अ शॉर्ट स्टेम, और शॉर्ट स्टेम में बेसिकली हमें यहाँ ब्लड सैंपल नहीं चाहिए, इट इज फॉर जस्ट वैक्यूम, ये वैक्यूम क्रिएट करने के लिए यहाँ पे रबर ट्यूबिंग अटैच होगी विच इज अटैच टू द माउथ एंड आफ्टर फ्रॉम द माउथ सकिंग विल बी टेक प्लेस, माउथ से सक करेंगे ब्लड ताकि इस जो जो कि लॉन्ग स्टेम है ब्लड कलेक्शन के लिए वहां पे जो है हमारे पास सैंपल आ जाए। ठीक है, After that there will be a marking on the pipette on the long stem and these markings are basically indicative of the relative volume and this is a relative volume, it is not a definite volume. Ek relative volume hai ki kitna hum tanasub hai basically ki kitna percent dilute ho raha hai. For example agar hum isme ratio 200 use kar rahe hain ya 100 use kar rahe hain to hum ye kahenge ki humne blood 100 times dilute kar diya ya 10 times dilute kar diya, to it is basically give a relative volume, it is ye accurate volume nahi de raha. Agar hum graduations ki baat kare, so agar hum graduation ki baat kare then
ग्रेजुएशन की वजह से बेसिकली इट विल चेंज द डाइल्यूटिंग फैक्टर ऑफ द ब्लड. हर केस में हमें अपने जो नंबर ऑफ सेल्स जो हमने काउंट किए हैं, वी हैव टू मल्टीप्लाई द नंबर ऑफ सेल्स विद द डाइल्यूटिंग फैक्टर. एंड डाइल्यूटिंग फैक्टर इज बेसिकली डिपेंड्स अपॉन द नंबर ऑफ ग्रेजुएशन ऑन द अवेलेबल पिपेट. ऑन द आरबीसी पिपेट द मार्किंग इज मेंशन. अगर हम आरबीसी की देखें तो इसमें 101 लिखा हुआ है. ठीक है, इट शोज दैट इट कंटेन्स 101 एंड 1 ml ऑफ ब्लड इफ इट इज टेकन एंड द वॉल्यूम ऑफ बल्ब जो है इट इज 100 यूनिट. देन इफ यू समराइज इट देन इट इज इक्वल टू दी 101. सो द वॉल्यूम ऑफ बल्ब इज 100 एंड इट मीन्स दैट 100 वॉल्यूम्स ऑफ डायल्यूटेड ब्लड कंटेन्स 0.5 पार्ट्स ऑफ द ब्लड एंड 99 पार्ट्स ऑफ द डाइल्यूएंट. अगर हम 0.5 ब्लड ले रहे हैं तो इट विल कंटेन्स 99.5 पार्ट्स ऑफ द डाइल्यूएंट. दिस गिव्स द डाइल्यूशन ऑफ 0.5 इन 100 और 1 इन 200. इट मींस कि अगर हम उसको स्पेसिफिक करें कि 1 पार्ट इज प्रेजेंट ऑफ ब्लड इज प्रेजेंट इन द 199 पार्ट्स ऑफ द डाइल्यूएंट्स, यानी 200 टाइम्स जो है वो ब्लड जो है वो डाइल्यूट हो गया. एंड सो फॉर द आरबीसी द डाइल्यूशन फैक्टर इज 200. ये बात समझ में आ गई कि आरबीसी के केस में हमारा डाइल्यूटिंग फैक्टर 200 है. क्यों? बिकॉज हमने 0.5 ब्लड लेकर 100 तक जो है वो डाइल्यूट कर लिया. और अगर हम उसको जो है 0.5 से अगर हम इसका रेशियो निकालें तो डाइल्यूट जो है वो ब्लड जो है वो 200 टाइम्स है. 0.5 हमने सैंपल लिया है और 100 तक डाइल्यूट किया है. अगर हम 1 लेते और 100 तक करते तो डाइल्यूटिंग फैक्टर विल बी 100. और इफ वी आर टेकिंग द वॉल्यूम ऑफ 0.5 देन इट विल डाइल्यूट द ब्लड एंड द डाइल्यूशन एंड मेकअप द वॉल्यूम बल्ब तक क्रॉस करके लेंगे, मार्क तक लेंगे, देन द डाइल्यूटिंग फैक्टर विल बी 200. अगेन आई एम रिपीटिंग के इफ द ब्लड इज टेकन टू द 0.5 पार्ट ऑफ द लेवल देन द ब्लड विल बी डायल्यूटेड अप टू 99.5 पार्ट एंड द डायल्यूटिंग फैक्टर विल बी 0.5 इन 100 और 1 in 200. एंड इफ द ब्लड इज टेकन टू द मार्क 1.0 इन द स्टेम एंड द ब्लड इज diluted by the diluents to the mark 101, then the dilution will be in the factor of 1 in 100. तो हमें अपना procedure जो है वो 0.5 वाला follow करना है कि RBCs already they are higher in number, they are present in millions, and if they are present in the millions then we are taking, we prefer कि हम 0.5 तक जो है वो blood fill करें and जो diluting factor है will be 200. If we talk about the WBC's pipette, अगर हम उसको ऑब्जर्व करें, स्टेम मार्किंग इज सेम विद दैट ऑफ द आरबीसी. हाउएवर द बल्ब इज स्मॉलर एंड इट कंप्राइज ऑफ 10 यूनिट्स. सो द वॉल्यूम ऑफ बल्ब इज 10 एंड एज कम्पेयर टू दिस स्टेम. स्टेम के मुकाबले में जो ब्लड का वॉल्यूम है ये 10 टाइम्स ज्यादा है. एंड when the blood is taken to the mark 0.5 and the diluent is taken to the mark 11, then the volume of the diluted blood will be 10. यानी जो ब्लड डायल्यूट होगा वो 10 होगा क्योंकि इसका स्टेम का वॉल्यूम हम एलिमिनेट कर देंगे. इफ और अगर हम 0.5 इस कंडीशन में ले रहे हैं तो देन डाइल्यूशन विल बी ऑफ द 0.5 इन 10 और 1 in 20. यानी 0.5 तक लेके हमने 101 तक किया है, सॉरी 10-11 तक किया है, तो 1 तो एक्सक्लूड हो जाएगा इस 1 की वजह से और ब्लड जो है वो यहाँ डाइल्यूट हो रहा है. डायल्यूटिंग फ्लूइड विल बी देयर और इसमें ब्लड भी आएगा तो हम यहाँ पे डाइल्यूट रह जाएगा जो कि उसमें कंट्रीब्यूट नहीं कर रहा. तो 1 ml हम उसमें से सब्ट्रैक्ट कर देंगे, 1 ml ऊपर से भी सब्ट्रैक्ट कर देंगे. 201 आरबीसी में टोटल वॉल्यूम बन रहा था, तो डब्ल्यूबीसी में टोटल वॉल्यूम 11 बन रहा है एंड 1 ml ऑफ डाइल्यूट विल रिमेन इन द पिपेट. तो उसको हम लेफ्ट कर देंगे तो जो बल्ब के अंदर जो वॉल्यूम होगा वहां मिक्सिंग होगी विद द हेल्प ऑफ दिस बीड. हम मिक्सिंग यहां करेंगे तो द वॉल्यूम विल बी 10 यूनिट्स, 10 टाइम्स डाइल्यूट होगा अगर पूरा 1 लेंगे. और अगर 0.5 ले रहे हैं तो डाइल्यूशन विल बी 20. सो हम स्टैंडर्ड प्रोसीजर फॉलो करेंगे जिसमें हम दोनों में 0.5 ही लेंगे. हमारा स्टैंडर्ड प्रोसीजर है कि हम 1 नहीं लेंगे बल्कि 0.5 लेंगे. हाँ, इफ द पर्सन इज एनेमिक
एंड उसमें अगर या ब्लड काउंट WBCs काउंट कम है देन उसको रिपीट करेंगे जब तब हम उसका ब्लड वॉल्यूम 1 तक ले सकते हैं। इनिशियली प्रेफर है नॉर्मल इंडिविजुअल में जिस जो कि एनेमिक नहीं है, कोई ब्लड डिसऑर्डर नहीं है, देन वी विल प्रेफर टू टेक द ब्लड अप टू द मार्क ऑफ 0.5। व्हाट आर द प्रिकॉशंस विल बी देयर कि हमें ब्लड जो है वो पिपेट शुड बी क्लीन, पिपेट शुड बी ड्राई, एक माइन्यूट डॉट माइन्यूट जो है वो बबल जो है वो पूरे रिजल्ट को जो है वो वेरी करेगा। सो इट शुड बी क्लीन, इट शुड बी ड्राई एंड बीट शुड रोल फ्रीली। इफ यू कंपेयर द डिफरेंस बिटवीन द RBC एंड WBC, इफ अपेरेंटली RBC पिपेट कंटेन्स अ रेड बीट वाइल WBC पिपेट कंटेन अ वाइट बीट एंड द ग्रेजुएशन ऑफ RBC पिपेट इज मोर दैट इज RBC पिपेट हेयर ग्रेजुएशन ऑफ बल्ब, जिसमें ग्रेजुएशन जो बल्ब में मेंशन है वो 101 है एंड द साइज ऑफ बल्ब इज ऑल्सो लार्जर बिकॉज ऑफ इट्स लार्जर वॉल्यूम वाइल द साइज ऑफ ह्यूमन इज स्मॉलर। सिमिलर वाइल इन केस ऑफ WBC पिपेट द ग्रेजुएशन इज अप टू 11 मार्क एंड द साइज ऑफ बल्ब इज स्मॉल एंड साइज ऑफ ल्यूमन इज लार्ज। अब जब उसकी पिपेट देखेंगे तो वो चौड़ी नजर आएगी। हाउ वॉट इज द प्रिंसिपल वी हैव डिस्कस्ड के RBC पिपेट में डायल्यूशन अगर हम 0.5 पार्ट लेंगे तो फिर ब्लड जो है वो 99.5 टाइम डायल्यूट होगा और 200 डायल्यूशन फैक्टर होगा RBC पिपेट का। WBC पिपेट के में जो है बल्ब का वॉल्यूम 10 है, अगर हम वॉल्यूम 0.5 ले रहे हैं तो हमारे पास 0.5 पार्ट ऑफ ब्लड विल बी डायल्यूटेड बाई 9.5 पार्ट ऑफ द डायल्यूटिंग फ्लूइड एंड द डायल्यूशन विल बी 20। ठीक है, यही प्रेफर है। How the filling of the pipette is carried out? Initially, we have to collect the blood sample by pricking the finger after disinfecting the finger with ethanolic swab, and then we have to hold the mouthpiece of the pipette between your lips and keep the pipette at an angle of about 40 degrees centigrade to the horizontal. Slightly tilt karenge and place its tip within the edge of the blood drop, यानी ब्लड ड्रॉप के अंदर उसका एज जो है वो टिप में रखते हैं एंड सक इट टिल इट इज जस्ट अबव 0.5 मार्क। अच्छा, इसमें हम प्रिकॉशंस हम ये भी ले सकते हैं कि इंस्टेड के हम डायरेक्ट फिंगर से जो है वो ब्लड सक करें, रादर हम किसी पोर्सलिन टाइल पे वी हैव टू ट्रांसफर द ब्लड एंड आफ्टर द ट्रांसफर द ब्लड इमीजिएटली बिफोर द क्लॉटिंग विल टेक प्लेस हमें 0.5 मार्क तक फिलिंग करने एंड इट नीड्स प्रैक्टिस, फॉरन से नहीं होगा, तो प्रैक्टिस के बाद हम जो है वो 0.5 मार्क्स तक ब्लड जो है वो सक कर लेंगे एंड देन आफ्टर दैट कीपिंग द पिपेट हॉरिजॉन्टल, हमें पिपेट हॉरिजॉन्टल रखनी है, वर्टिकल नहीं करनी है, अदरवाइज क्या होगा कि ब्लड सैंपल में से जो ब्लड ड्रॉप है वो 0.5 से नीचे अंडर ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो फॉल आउट हो जाएगा, हमें पता भी नहीं चलेगा। तो वी हैव टू कीप द पिपेट हॉरिजॉन्टल एंड ब्रिंग द ब्लड इन स्टेम टू, यानी क्या करना है फॉरन से जब हमने 0.5 वी आर श्योर कि 0.5 तक हमने मार्क कर लिया है, then we immediately bring the blood in the stem by and wiping the tip of the piece of the paper and then after that then hold the pipette vertically in the diluting fluid and suck the fluid up to the mark 11 for WBCs or 101 for RBCs and immediately हमें बहुत ही क्विकली ये प्रोसीजर करना है, अदरवाइज अ क्लॉटिंग विल बी टेक प्लेस इन द स्टेम जो कि बहुत ही प्रॉब्लमेटिक है एंड द होल रिजल्ट विल बी रॉन्ग एंड डायल्यूशन रॉन्ग होगी तो फिर हमारे आगे के सारे स्टेप्स रॉन्ग होंगे। तो फॉर वेरी इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू डायल्यूट द ब्लड सैंपल एक्यूरेटली। Once diluting fluid is sucked, we have to remove the rubber tube, we have to close the pipette end with thumb and forefinger and we have to mix it in a slow, very slow motion having making the sign of the 8। हमें फिर उसकी मिक्सिंग करनी है कि वो डायल्यूटिंग फ्लूइड उसके साथ मिक्स हो। पर मिक्सिंग वी हैव टू मूव द ट्यूब बाय सबसे पहले हमें थम से जो है वो स्टॉप करना है, forefinger से जो है कि वो ब्लड बाहर ना जाए, उसकी स्टेम को क्लोज कर दें एंड देन मूव इन द मोशन ऑफ द सिंबल 8 के जो नंबर 8 है
फिगर 8 में उसके हमने स्लाइटली हमने रोटेट करना है. वंस ब्लड इज मिक्स विद द डाइल्यूटिंग फ्लूइड वी हैव टू चार्ज द चैम्बर केयरफुली एंड द डाइल्यूशन रिमेंबर डाइल्यूशन विल ओनली टेक प्लेस इन द बल्ब. जो उसकी पिपेट है उसमें जो है वो जो स्टेम है स्टेम के अंदर जो है वो सिर्फ अभी डाइल्यूटिंग फ्लूइड है जो कि मिक्स नहीं हुआ. तो जब हम स्टार्ट करेंगे एक्सपेरिमेंट तो जितना फ्लूइड उसके स्टेम में है वी हैव टू डिस्कार्ड इट बिकॉज इट डजेंट कंटेन एनी ब्लड. होल डाइल्यूशन विल बी टेक प्लेस इन द बल्ब ओनली. दीज आर सम प्रिकॉशंस एज वी हैव टॉक अर्लियर दैट पिपेट शुड बी क्लीन पिपेट शुड बी ड्राई देयर शुड बी नो लेफ्ट ओवर ब्लड and there should be no air bubble and diluting fluid will be draw in the stem and there will be no delay otherwise the blood will be clot and after the performance of an experiment pipette should be immediately clean with water as soon as the experiment is over. The important step is the charging of the chamber. Chamber ko hame charge kaise karna hai. We have high speed pipettes and we have low speed pipettes. WBC's pipette is basically higher speed pipette because its capillary bore is wider, while RBC pipette is slow speed pipette because its capillary bore is narrow. So high speed pipette, that is WBC pipette, should be placed horizontally. हॉरिजॉन्टली से प्लेस करेंगे क्योंकि अगर वर्टिकल करेंगे तो वो ज्यादा उसमें जो है वो लॉस हो सकता है, चार्जिंग इम्प्रॉपर होगी. सो एंगल मे बी 10 to 20 हो सकता है. एंड जो स्लो स्पीड पिपेट है उसमें बहुत आहिस्ता निकलेगा तो उसका एंगल थोड़ा सा हमें वर्टिकल की तरफ रखना है 60 to 70. प्लेस अ कवर स्लिप ऑन अ चैम्बर सो दैट इट कैन स्पैन द फ्लोर पीस एंड ट्रेंचेस प्रोसेस कॉल्ड सेंटरिंग द कवर स्लिप. यानी हमने क्या करना है पहले कि चार्जिंग से पहले ही कवर स्लिप रख देंगे. सो इनिशियली वी हैव टू प्लेस द कवर स्लिप और जब वी प्लेस द कवर स्लिप ऑन आर चार्जिंग काउंटिंग चैम्बर चैम्बर के ऊपर हमने रख दिए एंड अगेन रोल द पिपेट बिटवीन पाम्स वंस मोर फॉर द मिक्सिंग एंड डिस्कार्ड द मटीरियल डिस्कार्ड द फ्लूइड व्हिच इज प्रेजेंट इन द स्टेम. आफ्टर डिस्कार्डिंग देन वी जस्ट टच द टिप ऑफ द पिपेट टू द टिप ऑफ द कवर स्लिप. जैसे ही हम उसको टच करेंगे इट सक्स द फ्लूइड फ्रॉम द पिपेट एंड चार्ज द चैम्बर. यानी हमें बाकायदा पुश करके जो है वो चार्जिंग नहीं करनी है. जस्ट वी हैव टू टच द स्टेम ऑफ द पिपेट टू द साइड ऑफ द कवर स्लिप. कवर स्लिप की साइड जहां से हमें चार्जिंग करनी है वो हमें फिर जस्ट टच करनी है. एज यू कैन सी इन द पिक्चर कि हम जस्ट उसको टच करेंगे तो वो कवर स्लिप से खुद ही चार्ज हो जाएगा और स्प्रेड हो जाएगा यूनिफॉर्मली. अगर हम बहुत ज्यादा सैंपल उसमें इंट्रोड्यूस करेंगे देन देयर विल बी अ मल्टीपल लेयर एंड इन बिटवीन द कवर स्लिप एंड द काउंटिंग चैम्बर एंड इट इज इम्पॉसिबल टू काउंट द सेल इन मल्टीपल लेयर. द सेल विल बी क्लम्प्ड एंड उसमें जो अपीरियंस है वो बिल्कुल खराब आएगी एंड वी कांट काउंट देम. Another approach is that we can use a micro pipette and 0.1 micro pipette or 0.5 micrometers of the sample can be introduced accurately by measuring the sample. एक approach ये है कि हम micro pipettes use कर लें और micro pipettes में 0.1 से लेके 0.5 तक का sample हम उसमें introduce कर दें. What is the ideally charged chamber? Ideally charged chamber is properly filled with the diluted blood and blood flow in the trenches. There will be sufficient fluid which cover the floor of the counting chamber. There will be no air bubble and once the charging is take place then we have to wait for 2 to 3 minutes and it is called as the settle down of the counting the RBC cells. हमें अगर हम रोल कर देंगे अगर आरबीसी पिपेट को देयर विल बी द हीमोलिसिस ऑफ द आरबीसी और अगर हम काउंटिंग चैम्बर को हिला देंगे तो वहां पे भी सेटल डाउन नहीं होंगे वहां पे भी देयर इज अ चांस ऑफ द हीमोलिसिस. तो हम आराम से इत्मीनान से ये अपना काम ये जो प्रोसीजर है वो परफॉर्म करेंगे. व्हाट आर द प्रिकॉशंस? सो दीज आर द प्रिकॉशन दैट वी हैव टू इंश्योर द काउंटिंग चैम्बर्स एंड कवर स्लिप शुड बी ड्राई शुड बी क्लीन देयर शुड बी
नाइदर अंडर चार्जिंग नाइदर ओवर चार्जिंग. आपने उसको फिजिकली देखना है, देयर शुड बी प्रॉपर क्लीन एरिया जिसमें प्रॉपर उसमें चार्जिंग हो जाए. थर्डली, नेवर ब्रिंग द ऑब्जेक्टिव लेंस डाउन वाइल लुकिंग इन टू द माइक्रोस्कोप, अदरवाइज इट विल हिट द कवर स्लिप एंड इट कैन ऑल्सो ब्रेक द चैम्बर और काउंटिंग चैम्बर, और इट मे प्रोड्यूस दी स्क्रैचेस ऑन दी काउंटिंग चैम्बर. तो काउंटिंग चैम्बर जो है वो खराब कर सकते हैं. हाउ वी कैन काउंट, जब हम काउंट करेंगे, जब हम वेन वी विल ऑब्जर्व इट अंडर द माइक्रोस्कोप, वी विल ऑब्जर्व दी सेल्स जस्ट लाइक दिस. एंड इसमें अगर हम वी ऑब्जर्व इट केस में देखें तो सेल्स जो है वो स्प्रेड हुए हुए हैं, सेल्स आर स्प्रेडिंग. सो कुछ सेल्स अब इस बॉक्सेस में हमारे पास काउंट कर रहे हैं एंड उसमें जो है हमें जो वो सेल्स हैं जो कि टच कर रही है लाइन को, हम वी विल नॉट काउंट दो सेल्स. देन वी हैव दी बॉटम लाइन सेल्स. बॉटम लाइन की जो सेल्स हैं, राइट लाइन की जो सेल्स हैं, दिस इज टू अवॉइड डबल काउंटिंग. बेसिकली हम ये चाह रहे हैं कि अगर हम एक दफा काउंट कर रहे हैं तो हम उनको दोबारा काउंट ना करें, क्योंकि हम उनको नीचे वाले जो सेक्शन है उसमें हम काउंट करेंगे. सो रूल इज दैट द सेल्स मेंशन ऑन द टॉप एंड राइट आर नॉट इंक्लूडेड, दिट विल बी इंक्लूडेड ऑन बिकॉज दे आर ऑल्सो प्रेजेंट ऑन द बॉटम एंड लेफ्ट साइड ऑफ द अपर और साइड बॉक्सेस. सो वो उस बॉक्स में काउंट हो जाएंगे. एंड वी हैव टू काउंट बोथ साइड ऑफ द चैम्बर एंड एवरेज द नंबर्स. हमें एक टेंटेटिव नंबर्स देने के, हमें वन बाय वन काउंट करने. फॉर एग्जाम्पल, फर्स्ट बॉक्स हमारा कंप्लीट नहीं है, हम उसको छोड़ देंगे. अगर हम इसका पूरा बॉक्स देखें तो इट कंटेन्स 1, 2, 3 और जो एक लाइन है बॉटम में उसको छोड़ देंगे. एक टच कर रही है उसको हम इंक्लूड कर सकते हैं. 1, 2, 3, 4, 5, 6 हम काउंट करेंगे. ये वाला अपर साइड है इसको भी हम छोड़ देंगे. 6 प्रेजेंट है फर्स्ट में. इसी तरह हम सेकंड को देखेंगे तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 है, ये राइट साइड पे आ रहा है. तो राइट वाला जो है वो इसके लेफ्ट में आएगा दूसरे वाले को, तो ये लेफ्ट में भी काउंट कर सकते हैं, इसमें भी काउंट कर सकते हैं. इसको अगर इसमें छोड़ दिया है तो फिर हम इसमें काउंट करेंगे. ठीक है, तो हमें इस तरह काउंट करना है कि वी शुड रिमेम्बर कि हमने कौन कौन से सेल्स करे हैं. तो रूल इज दैट कि टू अवॉइड दी डबल काउंटिंग वी शुड लेफ्ट दी टॉप एंड राइट सेल्स जो कि लाइन से मौजूद है उनको हम दूसरे सेल्स में काउंट कर लेंगे. फर्दर मोर ऑर्डर हम इसको हम एक फॉलो करेंगे. फॉर एग्जाम्पल, अब हम दिस इज द WBC एरिया. WBC एरिया में हम काउंट करें, दिस इज दिस टोटल 16 सेल्स आर देयर. फर्स्ट सेल, सेकेंड सेल, थर्ड सेल, फोर्थ सेल. देन वी हैव टू मूव द स्लाइड टूवर्ड द डाउनवर्ड डायरेक्शन. देन फिफ्थ सेल विल बी दिस साइड, नॉट दिस साइड, ताकि हम डुप्लीकेट काउंट ना करें. तो यानी हम पहले हम डायरेक्शन इस तरह करेंगे, देन सेकेंड रॉ को हम रिवर्स डायरेक्शन में काउंट करेंगे. देन अगेन जो है वो थर्ड लाइन को हम फॉरवर्ड डायरेक्शन में काउंट करेंगे एंड देन फोर्थ जो लाइन है उसको हम रिवर्स लाइन शेप में काउंट करेंगे. ठीक है, ताकि वी शुड इजिली एंड वी शुड क्लियर इन माइंड कि कैसे हम आइडेंटिफाई कर सकें पूरे 16 सेल्स हम इजिली काउंट कर सकें. तो हमें ये प्रैक्टिकली परफॉर्म करना है, तो काउंटिंग की आइडेंटिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है. तो हम कैसे काउंट करेंगे कि जो इस साइड पे आ जाएगा और जो बॉटम पे आ रहा है, जो राइट साइड पे आ रहा है, उसको हम काउंट नहीं करेंगे, बिकॉज जो एडजेसेंट सेल है वो वहां काउंट हो जाएगा, क्योंकि एडजेसेंट सेल का ये लेफ्ट है और जो नीचे वाला सेल है उसका ये टॉप, ये उसका टॉप है. तो बॉटम और वो हम काउंट नहीं करेंगे, या टॉप राइट काउंट नहीं करेंगे. तो दोनों से हमें एक चीज को रूल कर लेना है कि किस चीज को हम काउंट करें, किस चीज को हम काउंट नहीं करें. आइदर हम बॉटम काउंट नहीं कर रहे या टॉप काउंट नहीं कर रहे, तो बोथ कैन बी पॉसिबल. एट अ टाइम एक ही चीज को आप काउंट करेंगे, या तो बॉटम काउंट करेंगे या टॉप काउंट करेंगे. जैसे प्रीवियस में हमने इसमें लिखा था कि हम जो है वो टॉप को इंक्लूड नहीं करेंगे. ठीक है, दिस इज द कवर स्लिप. नॉर्मल कवर स्लिप है, इसकी थिकनेस 0.4-0.3 भी हो सकती है एंड इट्स लेंथ इज अबाउट 16 to 20 to 23 मिलीमीटर. एंड फोकसिंग फॉर द जर्नल व्यू, फॉर जर्नल सी द नॉर्मल मैग्निफिकेशन इज 4 एंड फॉर WBC काउंटिंग वी विल यूज द लेंस ऑफ मैग्निफिकेशन 10 एंड फॉर RBC काउंटिंग बिकॉज RBC एरिया इज मोर नैरोइंग एरिया एज कम्पेयर टू दी WBC एरिया, बहुत ही माइन्यूट एरिया है. द एरिया ऑफ RBC एरिया इज स्मॉलर एज कम्पेयर टू WBC, सो हायर मैग्निफिकेशन इज यूज फॉर काउंटिंग द सेल्स इन दी RBC एंड प्लेटलेट एरिया.
it is the 40x. How we can calculate? Then we can calculate the cell count. So we have to count the number of cells total जो कि हमने marking वहां देखी है उस areas के अंदर हम जो है वो cells count करेंगे. Then we have to multiply with dilution factor. Dilution factor 200 is for RBC and 20 for WBC. Depth factor this is 0.1 mm. ये सबके लिए same है. And area counted कितने area हमने count किए वो फिर इसमें हम प्लेस कर देंगे एंड देन वी विल गेट द आंसर कि टोटल नंबर ऑफ सेल्स कितने प्रेजेंट है इन अ नॉर्मल इंडिविजुअल. व्हाट आर द सोर्सेज ऑफ एरर? दीज आर सर्टेन सोर्सेज दैट आइदर वी हैव इम्प्रॉपर मिक्सिंग एंड वी हैव इफ देयर इज इम्प्रॉपर मिक्सिंग दे मे रिजल्ट इन द फॉल्स हाई काउंट बिकॉज कि जो ब्लड ड्रॉप होगा उसमें मिक्सिंग ही नहीं हुआ वो डायल्यूट ही नहीं हुआ. व्हेन इट इज नॉट डायल्यूटेड then there will be uneven distribution of the cells. Uneven distribution में जो initial आप ले रहे हैं उसमें ज्यादा blood आ गया, ज्यादा blood है तो ज्यादा error आएगा. ठीक है. Another problem is error in pipetting. Pipetting में 0.5 का जो mark था आपने, it is not up to the mark, it is above the mark. जब वो cross कर देगा, जब cross कर देगा तो फिर there will be higher count. If there is error in calculation, आपने dilution factor नहीं लगाया या ज्यादा लगा दिया है, 200 लगा दिया है और या मीन्स के 100 लगाना था 200 लगा दिया, 200 लगाना था 100 लगा दिया, प्रॉपर कैलकुलेशन नहीं किए, देयर विल बी एरर. देन फॉल्स लो काउंट आर द एरियाज इन विच द ब्लड इज डाइल्यूटेड विद द टिश्यू फ्लूइड. हमने जो है जो आपने जब ब्लड प्रेस कर रहे हैं एंड व्हेन वी आर यूजिंग द लैंसेट फिंगर को जब आपने प्रेस किया है तो वहां पे ब्लड के बजाय आपने इतना प्रेस किया कि टिश्यू फ्लूइड भी इसके साथ मिक्स होकर आ गया. ठीक है. अब इफ देयर इज अ डिले इन द प्रोसीजर देयर विल बी अ क्लंपिंग ऑफ सेल्स एंड देयर विल बी अ कोगुलेशन ऑफ द सेल्स एंड सेल विल मे बी हीमोलाइज. अगर हमने प्रॉपर टेक्निक फॉलो नहीं की है तो देयर मे बी अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन. अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन में अगर हमारे पास डायल्यूटिंग फैक्टर्स डायल्यूएंट ज्यादा आ गया है, ब्लड सैंपल नहीं आया है, देन देयर विल बी लो काउंट. ठीक है. और अगर हमारे पास इम्प्रॉपरली स्टैंडर्डाइज चैम्बर्स नहीं है तो देयर विल बी एन एरर. Now in our lab instead of manual method we have automatic method जो कि इसको replace कर चुका है, लेकिन कहीं कहीं lab में still it is followed. CBC is usually performed by an automatic analyzer, heme analyzer. It is called as heme analyzer and it is mostly now present in several pathological labs and it gives a complete picture along with the cells. However, the problem is that it doesn't give the information about the shape of the RBC cell and it is not able to diagnose heredity disorders in which just like sickle cell anemia in which there is a disorder of the shape or size of the cells. It's all about the hemocytometer. Thank you.